अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अक्सर लोग कह रहे हैं कि मेरी जो वीडियोस हैं वो इंग्लिश में आ रही हैं इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, इसको अगर आपने ठीक करना है तो ये देखें, ये यूट्यूब ने ऑटो डब का ऑप्शन दिया हुआ है, तो ये ख़ुद ब खुद मेरी जो वीडियोस हैं वो इंग्लिश में कन्वर्ट कर रहा है। तो उसका आसानी का हल ये है कि ये ऊपर गरारी बनी हुई है, सेटिंग का ऑप्शन है। ठीक है, ये रहा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, ये क्लिक करेंगे और नीचे आ जाएगा जी ऑडियो ट्रैक इंग्लिश, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। ये हिंदी पर आ जाना है, हिंदी ओरिजिनल पर आएंगे। अब मेरी वीडियो सुन लें। बहुत ही प्यारा खूबसूरत है, फीमेल जो है वो रिंग फीमेल है। फीमेल निकाल के दिखाइएगा भाई। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से माशाल्लाह वीडियो मेरी बिल्कुल ठीक हो गई है। आप इस तरीके से अपनी जो भी वीडियो है तो इस तरीके से सेटिंग कर लिया करें, तो इंशाल्लाह आपकी वीडियो ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह।